आप सबके लिए मुझे क्या क्या करना पड़ा। तो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू सर न्यू ब्लॉग के साथ फिर से आपके सामने मैं हाजिर हूँ। तो आज मैं आप सबके सामने रिक्वेस्टेड वीडियो लेके आई हूँ, जो आप लोगों ने मुझे मैसेज करके बोला है कि नो स्नीजिंग वीडियो आप कीजिए। तो मैं लेके आ गई हूँ। तो मैं जिससे ये नो स्नीजिंग करूँगी वो है ईयरबड और है रेड चिली पाउडर। तो मैं देखती हूँ ये दोनों में से किस में मेरा नो स्नीजिंग आते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं फर्स्ट ईयरबड से करके देखती हूँ ये आते हैं कि नहीं। आप सबके लिए मुझे क्या क्या करना पड़ रहा है। आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया इसलिए मुझे ये करना पड़ रहा है। तो कैसा लग रहा है, मैंने तो किया है। अभी मैं रेड चिली पाउडर से देखते हैं कि होते हैं कि नहीं। ये है रेड चिली पाउडर। नहीं हो रहा है। तो रेड चिली पाउडर से तो मेरा नहीं हुआ है। रेड चिली पाउडर से तो ईयरबड से ही मेरा हुआ है। तो आप लोग देख ही पा रहे हो। टू मच। आँख से पानी आ गया आप लोगों के लिए। मैं तो फ्रेंड, आँख से पानी आ गया नो स्नीजिंग करते करते। रेड चिली पाउडर से तो नहीं हुआ है, तो हो गया है। आँख से पानी आ गया नो स्नीजिंग करते करते। रेड चिली पाउडर से तो नहीं हुआ है, तो तो हो गया है। आप लोगों का रिक्वेस्ट था, मैंने ये किया है। अगर वीडियो को थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए फ्रेंड दोस्तों के साथ, और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो आज के लिए इतना ही। न्यू ब्लॉग के साथ फिर सबके सामने मैं हाजिर होती हूँ। बाय बाय।